Assalamu alaikum everyone. This is the sky at the time of Maghrib. ये मेरे बेडरूम की खिड़की से स्काई नज़र आ रहा है। ये सामने के हाउसेस हैं। स्काई एकदम क्लियर है और कितना स्मूथ और कितना प्यारे क्लाउड्स लग रहे हैं। सनसेट का इस वक्त व्यू जो है वो आपको दिखा रही हूँ। और अगर इफ़ यू कैन सी द माउंटेन्स, वो दूर दूर ये देखें, ये जो है ये माउंटेन है। वहाँ पे माउंटेन्स हैं और ये बादल हैं। और देखें कितने प्यारे खूबसूरत बादल लग रहे हैं। ये श्रीनगर है, श्रीनगर कश्मीर। और ये बहुत ही ब्यूटीफुल है सारा नज़ारा।